भगवान, आपकी पहली मुलाकात आंसुओं से हुई थी। इतने साल बीत गए हैं, आंसू अभी मिटते नहीं। मिटने की संभावना लगती नहीं। चाहती हूं इसी तरह मिट जाऊं। सोहन, आंसू दुख के भी होते हैं, आनंद के भी। दुख के आंसू तो मिट जाते, आनंद के आंसू अमृत हैं। उनके मिटने का कोई उपाय नहीं, कोई आवश्यकता भी नहीं। आनंद में आंसू झरे, इससे ज्यादा शुभ और कोई लक्षण नहीं। आनंद में हंसना इतना गहरा नहीं जाता जितना आनंद में रोना गहरा जाता है। मुस्कुराहट परिधि पर उठी हुई तरंगे, और आंसू तो आते अंतर्गर्भ से, अंतरतम से। आंसू जब हंसते तो केंद्र और परिधि का मिलन होता है। आंसू जब हंसते हैं तो मोती हो जाते। यह आंसू तो आनंद के हैं, प्रेम के हैं, प्रार्थना के, पूजा के, ध्यान के, अहोभाव के। तू कहती है आपकी पहली मुलाकात आंसुओं से हुई थी। बहुतों की पहली मुलाकात मुझसे आंसुओं से ही हुई है, और जिनकी पहली मुलाकात आंसुओं से नहीं हुई है, उनकी मुलाकात अभी हुई ही नहीं। जब भी होगी आंसुओं से होगी। आंसू तुम्हारे भीतर कुछ पिघला, इसकी सूचना है। कुछ गला। अहंकार जो जमा है बर्फ की तरह, वो पिघला, तरल हुआ, बहा। आंखें कुछ भीतर की खबर लाती, जो शब्द नहीं कह पाते, आंसू कह पाते। शब्द जहां असमर्थ है, आंसू वहां भी समर्थ है। आंसुओं का काव्य महाकाव्य है, मौन, निशब्द, पर अपूर्व अभिव्यंजना से भरा हुआ। आंसू तो फूल हैं चैतन्य के। जो मुझसे पहली बार बिना आंसुओं के मिलते हैं, उनका केवल परिचय होता है, मिलन नहीं। फिर किसी दिन मिलन भी होगा, और जब भी मिलन होगा तो आंसुओं से ही होगा। और तो कुछ जोड़ने वाला सेतु जगत में है ही नहीं। आंसू ही जोड़ते हैं। बड़ी नाजुक चीज है आंसू, मगर प्रेम भी नाजुक है, फूल भी नाजुक है। आंसुओं से बनता है एक इंद्रधनुष, दो आत्माओं को जोड़ने वाला। कोई ईंट पत्थर के सेतु बनाने की आवश्यकता भी नहीं है। अदृश्य को जोड़ने के लिए
इंद्रधनुष पर्याप्त थे। और आंसुओं पर जब ध्यान की रोशनी पड़ती तो हर आंसू इंद्रधनुष हो जाता है। मुझे पता है सोहन, तू रोती ही रही है,